Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope you all are fit and fine. So students, your kindergarten teacher, your Neha ma'am welcomes you all. Students, ये देख रहे हैं आप ये कौन है? ये आपकी मैग्नेट ब्रेन की किंडरगार्टन से क्लास 5 तक की टीचर्स हैं और आपने इनके वीडियोस भी देखे होंगे. सो स्टूडेंट्स, ये टीचर्स आपको हेल्प करेंगे आपकी स्टडीज और बेटर करने में, आपको और इंप्रूव करने में. तो कहीं पे भी आपको डाउट है तो प्लीज इन टीचर्स की वीडियोस देखिए और अपने आप को और स्ट्रांग बनाइए स्टडीज में. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस इज अबाउट द टीचर्स ऑफ मैग्नेट ब्रेन फ्रॉम किंडरगार्टन टिल क्लास 5. सो स्टूडेंट्स, ये तो टीचर्स की बात थी और नेहा मैम को पता है कि आपको नेहा मैम के साथ हिंदी की कविताएं गाना कितना पसंद है. तो आज हम जो कविता गुनगुनाएंगे वो है अपना घर. सो स्टूडेंट्स, अपना घर तो सबको प्यारा होता है ना? हमारा घर जिसमें हम रहते हैं अपने पापा के साथ, मम्मा के साथ, है ना? तो आज जिस घर की बात हो रही है वो छोटी सी चिड़िया के बारे में. जो छोटी सी चिड़िया का बच्चा होता है स्टूडेंट्स, उसको भी उसका घर कितना प्यारा होता है. तो चलिए ये हम देखते हैं हमारी आज की कविता में अपना घर. तो चलिए स्टूडेंट, ये कविता है एक चिड़िया के बारे में, है ना स्टूडेंट? तो पहले हम कविता पढ़ेंगे, गुनगुनाएंगे और फिर उसका मतलब समझेंगे. तो चलिए आप सब भी नेहा मैम के साथ कविता रिपीट करिए. ओके स्टूडेंट, तो हमारी कविता का नाम है अपना घर. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. एक चिड़िया के बच्चे चार, एक चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार, घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को आए, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को आए. फिर घूम घाम जब घर को आए, घूम घाम जब घर को आए, मम्मी को एक बात सुनाए, मम्मी को एक बात सुनाए. देख लिया हमने जग सारा, देख लिया हमने जग सारा, अपना घर है सबसे प्यारा, अपना घर है सबसे प्यारा. ओके स्टूडेंट, चलिए एक बार फिर से कविता गुनगुनाते हैं. अपना घर. एक चिड़िया के बच्चे चार, एक चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार, घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को आए. घूम घाम जब घर को आए, घूम घाम जब घर को आए, मम्मी को एक बात सुनाए, मम्मी को एक बात सुनाए. देख लिया हमने जग सारा, देख लिया हमने जग सारा, अपना घर है सबसे प्यारा, अपना घर है सबसे प्यारा. सो स्टूडेंट्स, एक चिड़िया के कितने बच्चे थे? 4 बच्चे. ये देखिए चिड़िया के 4 बच्चे. और जब चिड़िया के बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो अपने आप घूमना चाहते हैं, फिर वो अपनी मम्मी के साथ नहीं जाते. तो चिड़िया के बच्चे क्या कह रहे हैं? हम जब पूरब से पश्चिम को गए, पूरब और पश्चिम क्या होता है स्टूडेंट्स? डायरेक्शंस. ओके, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ. तो क्या बोल रहे हैं? जब हम पूरब से पश्चिम को गए और जब हम उत्तर से दक्षिण को गए, हमने पूरा जग देख लिया, पूरा संसार देख लिया, लेकिन हमें क्या लगा? हमें ये अच्छा लगा कि हमारा घर सबसे प्यारा है. कोई चीज अच्छी नहीं है, सबसे प्यारा क्या है? हमारा घर. सो स्टूडेंट्स, जानवरों को भी, पक्षियों को भी सिर्फ अपना घर प्यारा होता है, हमारी तरह, है ना? और कोई जगह हमें उतनी सुकून नहीं देती, उतनी प्यारी नहीं होती जितना हमारा घर होता है. तो चलिए हम एक बार फिर से कविता गुनगुनाते हैं अपना घर. चलिए. एक चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार, पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को आए. घूम घाम जब घर को आए, मम्मी को एक बात सुनाए, मम्मी को एक बात सुनाए. देख लिया हमने जग सारा, अपना घर है सबसे प्यारा. ओके स्टूडेंट्स, सो है ना बड़ी मजेदार कविता. और इस कविता से हमें ये सीखने को मिला कि हमारा घर सबसे प्यारा होता है ना स्टूडेंट्स?
तो कविता को गुनगुनाइए और लर्न करिए। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स ऐसी मजेदार कविताएं और प्यारी कविताएं आपको मैग्नेट ब्रेन्स की वेबसाइट पर भी मिल सकती हैं। और यहां पर और क्या क्या मिल सकता है स्टूडेंट्स, फ्रॉम किंडरगार्टन टिल क्लास 12, अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियोस चाहिए तो सब कुछ यहां पे अवेलेबल है। और अगर आपको अपनी नेहा मैम की वीडियोस यहां पे देखनी है तो वो भी आपको यहां पे मिल जाएंगी। राइट स्टूडेंट्स, सो ये सब आपको मिलता है मैग्नेट ब्रेन्स पर। यहां पर आपको किंडरगार्टन से क्लास 12 तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। सो कीप वॉचिंग द वीडियोस, लाइक द वीडियोस, सब्सक्राइब द वीडियोस एंड शेयर एज मच यू कैन। ओके स्टूडेंट्स, तो नेहा मैम के साथ कविताएं गुनगुनाते रहिए। बाय बाय, टेक केयर।